जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आपका वेलकम है आशीष हेल्पिंग स्किल में। जैसे कि आप देख सकते हो, और आज हम वर्ली सीपीएस घूमने के लिए आए। तो सीपीएस का माहौल चेंज हो गया है, पहले से 2 साल में बहुत चेंज हो गया है। अभी तो रोड का साइड भी बन गया है। देखो ये जो दिखा रहे हैं हम जूम करके, ये अभी वर्ली बांद्रा का जॉइन कर दिया है, समंदर के रास्ते है। तो बहुत अच्छा व्यूज है। कभी टाइम मिले तो आए, आप भी इस हफ्ते में एक दिन टाइम निकाल के घूमने आओ। और बहुत अच्छा व्यूज है यहाँ का। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमें लाइक